देखो बच्चों, ये ट्रक तो कंचों से भरा हुआ था और इसके सामने अचानक से खड्डा आया और पूरे का पूरा ट्रक इस खड्डे के अंदर पलट गया है। ये देखो बच्चों, इसके कंचे तो बाहर और इसके अंदर भी गिर गए हैं। देखो देखो, ट्रक तो इस खड्डे के अंदर पलटा हुआ है। देखो बच्चों, ये ट्रक तो पूरा का पूरा इसी खड्डे के अंदर गिर गया है और इसके सभी कंचे भी इसी में गिर गए। देखो बच्चों, इस खड्डे के आगे तो पत्थर भी लगे हुए थे ताकि कोई भी गाड़ी इसके अंदर ना गिरे, लेकिन ये पत्थर तो किसी को दिखाई नहीं दे रहे थे, इसीलिए तो सभी गाड़ियां इसके अंदर गिर जाती हैं। चलो चलो, हम और पत्थरों को लेके आते हैं और इस खड्डे के आगे उन पत्थरों से हम इस खड्डे की बैरिकेडिंग करेंगे। चलो चलो, हम अपने फार्म ट्रैक्टर को लेकर चलते हैं और इस खड्डे के लिए और बहुत सारे पत्थर लेके आते हैं ताकि और गाड़ियां इस खड्डे में ना गिर जाएं। चलो बच्चों। अरे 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 बच्चों, देखो देखो, उसी रास्ते से तो एक ट्रक और कंचों से भरकर आ रहा है। हमें तो इसे रोकना होगा, कहीं ये ट्रक भी इस खड्डे के अंदर ना गिर जाए। देखो बच्चों, ये ट्रक तो धीरे धीरे इसी खड्डे के पास आ गया है। ये देखो बच्चों, ये ट्रक भी तो इसी खड्डे के अंदर गिर गया है। देखो देखो, ये ट्रक भी तो कंचों से भरा हुआ था। देखो बच्चों, यहाँ पे तो 2 ट्रक कंचों से भरे हुए इस बड़े सारे खड्डे के अंदर गिर गए हैं। देखो देखो, यहाँ पे तो बैरिकेडिंग नहीं हो रखी है, इसलिए कोई भी गाड़ी आती है वो इस खड्डे के अंदर गिर जाती है। चलो चलो, हम देखते हैं हमारा ट्रैक्टर अभी तक पत्थर लेकर क्यों नहीं आया है, क्योंकि हमें तो यहाँ पर बैरिकेडिंग करनी है। चलो चलो बच्चों, हम तो अपने ट्रैक्टर ट्रॉली को देखते हैं, क्योंकि वो तो अभी तक पत्थरों की लोडिंग कर कर आए नहीं हैं। अरे रे, ये देखो बच्चों, हमारा ट्रैक्टर ट्रॉली तो पत्थरों के पास खड़ा हुआ है। लगता है हमारे ट्रैक्टर ट्रॉली के अंदर अभी पत्थरों की लोडिंग होने वाली है। चलो चलो चलो, जल्दी से हम पत्थरों की लोडिंग कर देते हैं। ये देखो, हम तो पत्थरों की लोडिंग कर रहे हैं। देखो बच्चों, हमारी ट्रॉली तो फुल हो गई है, हमने तो पत्थरों की लोडिंग कर ली है। चलो चलो, जल्दी से हम अपने जॉन डियर ट्रैक्टर को लेके चलते हैं, कहीं और गाड़ियां उस खड्डे में ना गिर जाए। देखो देखो, हम तो उसी खड्डे के पास अपने ट्रैक्टर ट्रॉली को लेकर पहुंच गए हैं और हम तो अपने साथ बहुत सारे पत्थरों को भी लेकर आए हैं। चलो चलो, जल्दी से इन पत्थरों से हम यहाँ पर बैरिकेडिंग कर देते हैं, वरना ये देखो, यहाँ पे एक गाड़ी और पलट गई है। चलो चलो, हम जल्दी से इन पत्थरों से बैरिकेडिंग कर देते हैं ताकि कोई और गाड़ी इसमें ना गिर जाए। ये देखो, हम पत्थरों को बैरिकेडिंग के लिए यूज कर रहे हैं। देखो बच्चों, हमने तो इस खड्डे के आगे पत्थरों की पूरी तरह से बैरिकेडिंग कर दी है। अब कोई भी और गाड़ी इसके अंदर नहीं गिरेगी।
देखो बच्चों, हमने तो इस खड्डे की आगे अच्छी तरह से पत्थरों की बैरिकेडिंग कर दी है। चलो चलो, अब हम अपने फार्म ट्रैक्टर को लेकर चलते हैं। बाय बच्चों।